सब्सक्राइब कीजिए सोनू जी पीसीएम चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो दोस्तों स्वागत है आपका फिर से एक बार हमारे यूट्यूब चैनल सोनू जी पीसीएम में। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं झारखंड के 10 सबसे लोकप्रिय रेलवे स्टेशन के बारे में। इसका निर्माण कब हुआ, इसमें कितने प्लेटफॉर्म है और इसका कोड क्या है। तो इन्हीं सब बातों को लेकर मैं आज इस वीडियो में आया हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो लाऊं तो आप तक पहले पहुंच जाए। नंबर 10 में आता है चक्रधरपुर रेलवे स्टेशन। इसका निर्माण 1890 में हुआ। इसमें कुल 3 प्लेटफॉर्म है और इसका स्टेशन कोड है CKP। नंबर 9 मधुपुर रेलवे जंक्शन। यहाँ पर कुल 4 प्लेटफॉर्म है। इसका कोड है MDP। इस स्टेशन को 1871 में चालू किया गया था जो गिरिडीह लाइन से जोड़ा गया था। नंबर 8 डाल्टनगंज रेलवे स्टेशन। इसका निर्माण लगभग आज से 150 साल पूर्व हुआ था। यहाँ पर कुल 4 प्लेटफॉर्म है और इसका कोड है DTO। नंबर 7 कोडरमा रेलवे जंक्शन। इसका निर्माण आज से लगभग 148 साल पूर्व हुआ था। इसमें कुल 8 प्लेटफॉर्म है और इसका कोड है KQR। नंबर 6 बरकाकाना रेलवे स्टेशन। इसका निर्माण 1927 में हुआ था। इसमें कुल 5 प्लेटफॉर्म है और इसका स्टेशन कोड है BRKA। नंबर 5 बोकारो सिटी रेलवे जंक्शन। इसका उद्घाटन 1961 में हुआ था। इसमें कुल 3 प्लेटफॉर्म है और इसका कोड है BKSC। नंबर 4 जसीडीह रेलवे जंक्शन। इसका निर्माण 1871 में हुआ था। यहाँ पर कुल 6 प्लेटफॉर्म है और इसका स्टेशन कोड है JSME। नंबर 3 टाटानगर रेलवे जंक्शन। इसका निर्माण 1910 में हुआ था। यहाँ पर कुल 5 प्लेटफॉर्म है और इसका स्टेशन कोड है TATA टाटा। झारखंड राज्य की राजधानी रांची में स्थित रांची रेलवे जंक्शन। इसका निर्माण 1908 में हुआ था। यहाँ पर कुल 8 प्लेटफॉर्म है और इसका स्टेशन कोड है RNC। नंबर 1 धनबाद रेलवे जंक्शन। इसका निर्माण 1880 में हुआ था। यहाँ पर कुल 7 प्लेटफॉर्म है। इसका स्टेशन कोड है DHN। ये झारखंड का सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशन है धनबाद जंक्शन, जो कि झारखंड का सबसे ज़्यादा कमाई करने वाला रेलवे जंक्शन है। तो दोस्तों ये हमारी जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, अपना राय दें और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो लाऊँ तो आप तक पहले पहुँच जाए।